आज फिर पूर्णिमा की चांदनी छाई है। तुम यहाँ नहीं हो और मुझे याद आ रहा है वो दिन जब तुम और मैं ऐसी ही पूनम की चांदनी में इसी बीच पर साथ साथ थे। उस दिन चांद ऐसा ही था और आकाश में थोड़े थोड़े बादल तैर रहे थे। तुम एक बादल के टुकड़े में मुझे देख रहे थे और मुझे भी एक टुकड़ा तुम्हारे चेहरे से मिलता जुलता दिख रहा था। याद है, मैं पानी के अंदर जाने से मना कर रही थी, पर तुम्हारी जिद के आगे मैं हार गई। पांव से पानी का टकराना तुम्हें खूब अच्छा लगता है। जब हम दोनों पानी के साथ खेल रहे थे उस चांदनी रात में, याद है कैसे घोड़ा दौड़ाते हुए तेजी से दो लोग हमारे बिल्कुल नजदीक आकर खड़े हो गए थे। पास के झुग्गी झोपड़ी से थे शायद, और हमें घुड़सवारी करने को कह रहे थे। मैं डर गई थी और मैंने तुम्हें कसकर पकड़ लिया था, पर हिम्मत से काम लेते हुए तुमने उन दोनों से बातचीत की। वो कुछ पैसे कमाना चाहते थे हमें घोड़े की सवारी करा के, पर मैंने मना कर दिया और वो चले गए। वो पल मुझे अभी भी याद है। दूर जाते हुए उनके घोड़ों के टापों की आवाज, खुला आसमान, चांदनी रात और तुम्हारी बाहों में मैं। ऐसा लग रहा था जैसे सब कुछ ठहर गया हो। मैं, तुम, आकाश, बादल, चांद, समुद्र के पानी की आवाज, सब एक हो गए हों। हम सब जैसे किसी रहस्यमय जगत के रहस्यमय हिस्से हों। उसके बाद हम दोनों रेत पर नंगे पांव चल रहे थे। मजेदार दृश्य था। दो अलग तरह के पांव के निशान वहां पर साफ दिखाई दे रहे थे। मैं तेजी से आगे जा रही थी और मस्ती में तुमसे कह रही थी, आओ आओ मेरे बनाए हुए निशान पर चलो। तुम्हें याद है तुमने क्या कहा था? बहुत सुंदर बात कही थी। तुमने कहा था, थोड़ा धीरे चलो, कहीं मैं गलती से किसी दूसरे के पैरों के निशानों पर पांव ना रख दूं। मैं रुक गई और खुशी के मारे तुम्हें गले लगा लिया। मुझे अच्छा लगा था कि तुम मेरे साथ चलने की बात कर रहे हो। आज उसी बीच पर मैं अकेली हूं। वैसी ही चांदनी रात है, खुला आकाश, समुद्र की गर्जना, पर तुम नहीं हो। चांद और समुद्र भी आज शायद मेरी तरह तुम्हारी कमी को महसूस कर रहे हैं। काश मैं अपने मन की पीड़ा
तुम तक पहुंचा सकती।